इस वीडियो में मैं आपको रेफ्रिजरेटर के दुष्परिणाम के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ। रेफ्रिजरेटर में टोटल 12 प्रकार की गैसें होती हैं जिनका नाम है CFCs, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, CFC1, CFC2, CFC3, ऐसी प्रकार के CFC12 12 प्रकार की गैसें होती हैं। CFCs, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। क्लोरो का मतलब यहाँ पर है क्लोरीन और फ्लोरो का मतलब यहाँ पर है फ्लोरीन और सी का मतलब है कार्बन, मीन्स कार्बन डाइऑक्साइड। ये गैसें रेफ्रिजरेटर 24 घंटे लगातार छोड़ता रहता है अपने फ्रिज के अंदर, और हमारे फ्रिज के अंदर जो भी हम खाद्य सामग्री या भोजन रखते हैं उन पर ये गैसें लगातार असर करती रहती है। भले हम उस खाने को भोजन को ढक कर रखें, कितनी भी स्टील की मोटी से मोटी चादर के रूप में रखें, या स्टील के ढक्कन के अंदर रखें, या स्टील के बर्तनों के अंदर रखें, किसी भी प्रकार का मोटे से मोटा बर्तन भी रखें तो उस पर यह गैसें बिल्कुल प्रभाव डालती है, क्योंकि इन गैसों का बहुत तीव्र असर होता है। ये पेनिट्रेट पावर होता है, इनका भेदन क्षमता ज़्यादा होती है। तो इन गैसों का प्रभाव 24 घंटे हमारा फ्रिज हमारे भोजन पर डालता रहता है, और इन गैसों का दुष्परिणाम इस प्रकार होता है कि हमारे को इस प्रकार का भोजन लेने में कई सारे रोग पैदा हो जाते हैं। यदि हम इन गैसों को और ध्यान से अध्ययन करें तो उस क्लोरीन का अर्थ होता है, यदि हम डिक्शनरी में देखें तो क्लोरीन का अर्थ होता है जहर, फ्लोरीन का अर्थ होता है अत्यंत जहर, और कार्बन डाइऑक्साइड का मतलब होता है जहर का बाप। ये तीनों गैसें जहरीली गैसें होती हैं जो 24 घंटे फ्रिज हमारे भोजन पर डालता रहता है, और जिस कारण से हमारा भोजन जहरीला हो जाता है और उस भोजन को हम करते हैं, जिसके कारण हमारे शरीर में बहुत सारे रोग उत्पन्न हो जाते हैं। यदि हम भोजन करना ही चाहते हैं फ्रिज का, तो हम उस भोजन को थोड़ी देर पहले निकाल लें, आधे से पौन घंटे बाद उसी टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर में उस भोजन का उपयोग करें। और फिर यदि हम उसको गर्म करना चाहते हैं तो गर्म ना करें, उसी टेम्परेचर पर उसका उपयोग करें, क्योंकि गर्म करने से फिर वो भोजन और नष्ट हो जाता है, उसके जो प्रोटीन है, उसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो मेरा ऐसा मानना है कि फ्रिज या रेफ्रिजरेटर के अंदर जो भी हमारा भोजन रखा हुआ है उसका उपयोग ना करें, या कम करें, या ना करें, और सबसे अच्छा बिल्कुल ना करें। तो रेफ्रिजरेटर एक ऐसी यूरोपियन टेक्नोलॉजी है जिसका हम उपयोग कम से कम करें। इसी प्रकार से एक टेक्नोलॉजी है प्रेशर कुकर, इसी प्रकार से एक टेक्नोलॉजी माइक्रोवेव ओवन। इन तीनों चीज़ों का उपयोग कम से कम करें तो हमारा स्वास्थ्य पे बहुत अच्छा प्रभाव पड़ सकता है, हम निरोगी बन सकते हैं। और कोशिश ऐसी की जा सकती है कि इन तीनों चीज़ों का उपयोग, प्रेशर कुकर, रेफ्रिजरेटर या फिर माइक्रोवेव ओवन, इस प्रकार की टेक्नोलॉजी का उपयोग कम से कम करें और हम निरोगी रहें। क्योंकि प्रेशर कुकर में जो भी हम खाना रखते हैं उसमें अतिरिक्त दबाव से वो खाना पकता नहीं है, केवल थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। हम चाहते हैं कि हमारा भोजन पके, लेकिन वो पकता नहीं है, एक्चुअली में वो केवल सॉफ्ट हो जाता है और हम ऐसा समझते हो कि पक गया। इसके कारण से वो भोजन भी हमारे लिए नुकसानदायक हो सकता है। माइक्रोवेव ओवन भी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो हमारे लिए स्वास्थ्य पर बुरा असर डाल सकती है। तो दोस्तों, मेरा ऐसा मानना है कि रेफ्रिजरेटर के अंदर जो भी हम भोजन रखते हैं, या तो हम उसको कम करें, कम से कम करें उसका उपयोग, या ना करें तो सबसे बेहतर है। ठीक है दोस्तों, मेरा यदि वीडियो आपका ठीक लगता है तो इसको शेयर करें, या फिर लाइक करें, या फिर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।